शुरू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। Dear viewers, today we are going to learn the three sounds of ED. ED जब भी हम किसी फॉर्म के साथ लगा के उसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म बनाते हैं तो उसकी तीन आवाज़ें होती हैं। वो तीन आवाज़ें देता है। पहली है ड, दूसरी है इड और तीसरी है ट। बहुत से लोगों ने मेरे से इस सिलसिले में सवाल भी किया, हमारे सिलेबस का हिस्सा भी है ये। तो ये सीखने के लिए ज़रूरी था कि एक लेसन प्लान किया जाए। लेसन में सबसे पहले हमें वॉइस्ड लेटर्स इसके बारे में जानना होगा। ये हैं ब, ड, ग और ज। फिर अनवॉइस्ड लेटर्स हैं ये मैं अक्सर भूल जाता था। फिर मैंने पाकिस्तान के जो स्पेलिंग्स हैं पाकिस्तान के वर्ड के, उसमें से मैंने कॉन्सोनेंट उतार लिए पी, के, एस, टी। ये जो लेटर्स हैं ये अनवॉइस्ड लेटर्स हैं, ये जो लेटर्स हैं ये वॉइस्ड लेटर्स हैं। तो जब भी किसी वर्ब के आखिर में वॉइस लेटर आ जाएं तो उनके साथ ईडी लगेगा तो वो ड की आवाज देगा। जैसे रब ड, चूंकि डी की आवाज आ रही है ये छोड़ देते हैं। ऐसे बैग्ड, ऐसे जज्ड। आपने देखा कि बी के साथ ईडी लगा तो ड की आवाज दे गया, जब जी के साथ लगा तब भी, जब जे के साथ लगा तब भी। भीतर है जब अनवॉइस्ड लेटर आ जाए जैसे हेल्प तो आखिर में पी आया, पी के साथ जब ईडी लगाएंगे तो ये ट की आवाज देगा। ये लफ्ज है हेल्प्ड। ऐसे ही लुक्ड, ऐसे ही क्रॉस्ड। चूंकि ये टी की आवाज दे रहा है इसको जोड़ देते हैं। अब दो चीजें हमने सीख ली कि अगर वॉइस लेटर के साथ ईडी लगा होएगा तो वो ड की आवाज देगा, और अगर अनवॉइस के साथ ईडी लगा होएगा तो वो ट की आवाज देगा। अब दो जो हमने छोड़े, एक था ड और दूसरा था ट। अगर ये कहीं आ जाएं और इनके साथ ईडी लगे तो वो इड की आवाज देगा। जैसे लैंड से लैंडेड, जैसे वांट, वांट से वांटेड। हम जब भी ईडी लगाते हैं तो वो जो ईडी है वो हमेशा तीन आवाजें देगा, एक ड की, एक इड की, एक ट की। और कब वो डी की आवाज देगा ये आप जानते हैं कि वॉइस लेटर आ जाए तो
डी की आवाज देता है यानी ड की आवाज देता है, अनवाइज्ड आ जाए तो वो ट की आवाज देता है। और ये जो दो लफ्ज हैं, दो हर्फ हैं हमारे पास लेटर्स, ये अगर आ जाएं तो फिर वो इड की आवाज देते हैं। थैंक यू वेरी मच। यू शुड ट्राई टू लर्न एंड टीच।